देखो अभी भी मैंने अपनी कॉपी में एक चीज़ नोटिस की, यहाँ पे पीछे वाले पेज पे देखो, यहाँ पे एक स्टोरी लिखी हुई है जहाँ पे एक डॉग के बारे में लिखा गया है जिसे 1957 में स्पेस में भेजा गया था। तो ऐसा सच में हुआ है, ये एक रियल स्टोरी है जिसमें कि 1957 में कुछ रशियन साइंटिस्ट ने एक डॉग जिसका नाम लाइका था, फीमेल डॉग थी, उसको स्पेस में भेजा था ये स्टडी करने के लिए कि मतलब जानवरों की बॉडी पे स्पेस का क्या क्या असर पड़ता है। लेकिन दुख की बात यह है कि लाइका कभी वापस नहीं आ पाई क्योंकि उस समय स्पेस में जाने के तो सिस्टम थे लेकिन लौट के आने का कोई टेक्नोलॉजी नहीं था, इसलिए वो वहीं पे मारी गई। लेकिन इसने वैज्ञानिकों को बहुत जानकारी दी जिसकी वजह से उन्होंने बहुत से ऐसे एयरक्राफ्ट बनाए जिससे कि हम स्पेस में जा सकते हैं और आज इन्हीं सभी जानवरों की वजह से इंसान स्पेस में रह पाते हैं। थैंक यू डॉगी।